हेलो गाइज, आप सभी का स्वागत है हमारे ब्लॉग में। नमस्ते, प्रणाम। आप लोग कैसे हैं? आशा है कि आप लोग अच्छे होंगे। और आज हमारे सैनी मशीन के बारे में कुछ बताने वाला हूं। जैसा कि आप लोग देख सकते हैं, हमारे मशीन में कल स्टार्ट होने का प्रॉब्लम आ रहा था। मैंने सोचा आप लोगों को भी बता दूं। ये सैनी का मिनी एक्सकावेटर है। इसमें अल्टरनेटर डायनमो सीट के नीचे दिया होता है। सीट खोलना पड़ता है, उसके बाद से अल्टरनेटर का काम होता है। अल्टरनेटर ढीला था, मेरा मशीन चार्ज नहीं कर रहा था, बैटरी चार्ज नहीं कर रहा था, तो ये प्रॉब्लम ठीक करवाया। सोचा आप लोगों को भी बता दूं। और कैसा लगा मेरा ब्लॉग आप लोग ज़रूर बताइएगा कमेंट में। सपोर्ट करिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए।